गाइस, तो मैं हूँ संध्या और मेरे चैनल टीन ब्लॉग में आपका बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो और लाइक और कमेंट तो किया ही करो यार, ताकि मुझे पता तो चले कि मेरे वीडियोस आप लोगों को अच्छे लगते हैं कि नहीं लगते हैं। तो ये क्या है, देख के पहचान गए होंगे। फिर से लेकर आ गई हूँ स्नीजिंग चैलेंज, क्योंकि आप लोगों को स्नीजिंग चैलेंज बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और बीच में मैं पोस्ट नहीं कर रही थी क्योंकि मैं पड़ गई थी बीमार, बहुत ज़्यादा सर्दी मुझे लग गई थी। आई डोंट नो किसकी वजह से लगी थी, इसकी वजह से है कि क्या है, कुछ पता नहीं मुझे। तो चलो, ये रहा स्नीजिंग पाउडर। इसको हम नाक के अंदर डालेंगे। ओ नशा चढ़ जाता है इसका। तो चलिए, रेडी रहिएगा मेरे साथ, ठीक है? ओके। आप ही लोग कहते हो कि हाथ मत रखा करो। कोई साउंड नहीं डालूंगी, कोई पॉज नहीं होगा वीडियो का, एकदम रॉ वीडियो है विदाउट एडिटिंग। चाहे मुझे लाइव देख लो या मुझे ऐसे ही देख लो। और मुझे चैलेंज दिया करो यार, कुछ नए नए। मैं इतनी बार बोलती हूँ, आप लोग फिर भी मुझे सिर्फ स्नीजिंग चैलेंज करने को कह रहे हो। देख लो, आप लोगों के लिए रो रही हूँ मैं, आंसू निकल रहे हैं। एक ही आंख से दूसरा आंख में सिर्फ पानी नहीं है मेरे, ऐसा लग रहा है। रिएक्ट कर रहे आजा आजा छीक आजा, नहीं आ रही है पर। चलो, एक नाक में, एक आंख से आंसू, दूसरे नाक में ट्राई करेंगे। भाई मैंने इतना सारा खत्म कर दिया, देखो यहाँ है नीचे। पहले मैंने ये नाक में डाला था, अब इसमें डालूंगी, ठीक? लेट्स ट्राई इट। आ रहा है छींक मुझे, आ रहा है छींक मुझे। पता है आप लोगों को ना, मैं बहुत जल्दी ना एक खुशखबरी देने वाली हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, पहले बता रही हूँ। बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, ऑफिस जाके, ऑफिस के आने के बाद मैं बैठ के यहाँ पे पोस्ट करती हूँ, इतनी थकी हारने के बाद आप लोगों के लिए। यार छींक ही नहीं आ रहा है। यू हैव टू कम, यू हैव टू कम। आएगा, डोंट वरी, वेट करो, सब्र का फल मीठा होता है। हाँ मुझे पता है, क्योंकि मुझे भी सब्र करना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। कुछ हो ही नहीं रहा है। चलो फिर से, चला कहाँ गया पाउडर? छींक क्यों नहीं आ रही मुझे? ये देखो, इसके लिए तो नहीं आ रहा है। ये देखो मैंने कहाँ चिपका लिए पागलों की तरह। मैं इसको इतनी तेजी से खींचूंगी ना कि सीधा अंदर जाएगा। ये देखो, इतना सारा लिया मैंने तेजी। देखो भी अंदर गया, यहाँ नहीं लगा हुआ है, यहाँ पर भी नहीं। खत्म है, ये दिख नहीं रहा है। ये देखो पाउडर, ये फिर भी नहीं आ रहा। क्या हो गया ना आपको? आजा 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 आजा। आ रहा है, आ रहा है, मैं थोड़ी शांत से खड़ी हो जाती, फिर आता है। लेट मी कॉन्सेंट्रेट। नहीं आ रहा, नहीं आ रहा यार, पता नहीं क्यों। ब्लोइंग चैलेंज नहीं ना, कुछ नहीं लगा रही हूँ, ऐसे देखना मत कि नाक लगा रही, कुछ नहीं है। चलो, ये वीडियो को करती हूँ यहीं पे बंद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।
बाय, टाटा, लव यू।